अरे बाप रे बाप, आज तो हमरा फील्डिंग सेट है रे। या तो वार रे या बेड़ा पार रे। माई जैकेट ले देना रे, बहुत ठंडा लग रहा रे। निकल रे यहाँ से, तू मेरा डुप्लीकेट बेटा है रे। जा खेत में काम कर। ये का सिस्टम है रे मेरा घर में, मर जाइबो रे ठंडा से, माँ कसम रे। अरे डुप्लीकेट बेटवा, इधर आ रे, तोहर लिए नया जैकेट लाए हैं रे। ऐसा लग रही रे जैसे किसी फिल्म का हीरो हिस रे। आज तो पूरा रोल कट गया रे। माई तू ज्यादा ही हलकुआ को चढ़ा रही रे। हाँ रे, तू ठीक ही बोल रही रे। आवे दे उसको रे। तू रे ज्यादा रोल काट रहा रे, एक झापड़ में मुंह देगा रे। ए आई वाले भैया बचा लो रे।